ये काम सारा हो ही जाएगा। आई चलो कुछ नहीं, गलती से लग गई होगी। अब जल्दी से सामान। आई अबे यार इस बार तो बहुत ही लगी। अबे कल्लू के बच्चे पीछे तो देख क्या कर रहा है। अबे साले अब ये डंडा मुझे दे, तू ऊपर चढ़। यार कल्लू धीरे से सीमेंट पकड़ ले। अबे ये क्या कर रहा है साले, पूरा सीमेंट से नुला दिया। तू नीचे उतर, तेरा तो बैंड बजा डालूंगा आज। यार चमन भाई सॉरी, धक्का क्यों मार रहे हो। अब तुझसे कुछ काम नहीं होगा, तू निकम्मा है, अब मैं ही करूंगा काम। यार चमन भाई सॉरी, अब कोई गलती नहीं होगी पक्का। अरे मोटू भैया ये कौन सा गेम खेल रहे हैं, जाकर देखता हूँ। अरे भाई ये तो फाइटिंग वाला मस्त गेम है, मैं भी खेलूंगा। मोटू भैया मुझे भी बारी दो। यार ये आवाज कुछ जानी पहचानी लगती है, किसकी है। अरे भागो दोस्तों, अगर आपको लिखना आता है तो 2+2 कितने होते हैं कमेंट में बताओ।